अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? अच्छा ना, आपके लिए एक चीज़ लेके आए हैं, इसको बोलते हैं आजकल रैप्टर। इसकी ये होता है कि ये 250 सीसी का हमारे पास, और इसकी है 5 लीटर की टैंकी है। और जो है ये एक तो एक और मज़े की चीज़ है, ये ना स्मूथनेस शॉप में है। ये आप किसी भी जगह पर ना डेजर्ट वगैरह पे चला सकते हैं। और बहुत और इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल है वेले मुझे वाइब्स, उसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और नए नए हम जो चीज़ें आएंगी